कि बहुत थे दुनिया में आजमाने के लिए, बहुत थे दुनिया में आजमाने के लिए, क्या मैं ही मिली थी तुझे फिर रुलाने के लिए। कि बहुत थे दुनिया में आजमाने के लिए, क्या मैं ही मिली थी तुझे फिर रुलाने के लिए। और प्यार से ज्यादा दोस्ती पर भरोसा था मुझे, और प्यार से ज्यादा दोस्ती पर भरोसा था मुझे। अब दोस्त भी नहीं बचा ये गम सुनाने के लिए। मोहब्बत की थी क्या तूने भी सिर्फ मुझे पाने के लिए। बॉब मार्ले की लाइन है कि तुम कहते हो कि तुमको बारिश पसंद है, लेकिन उसके नीचे चलने के लिए तुम छतरी का इस्तेमाल करते हो। तुम कहते हो कि तुम्हें सूरज से प्यार है, लेकिन जब वो चमक रहा होता है तब तुम छाया चाहते हो। तुम कहते हो कि तुम्हें हवा से प्यार है, लेकिन जब वो आती है तो तुम अपनी खिड़कियों को बंद कर देते हो। इसलिए जब तुम कहते हो कि तुम्हें मुझसे बेइंतहा इश्क है, न जाने क्यों मुझे डर सा लगने लगता है। अगली बार मिलो तो हाथ मत मिलाना, अगली बार मिलो तो हाथ मत मिलाना, क्योंकि तुम थाम नहीं पाओगे और हम छोड़ नहीं पाएंगे। सुनो ना, कौन कहता है कि दूरियों से मोहब्बत खत्म हो जाती है। मिलने वाले तो ख्यालों में भी मिल लेते हैं। बहाने बहाने से हम तेरी बात करते हैं, हर पल ख्यालों में आपसे मुलाकात करते हैं। इतनी बार तो आप सांस नहीं लेते जितनी बार हम आपको याद करते हैं। जिसको बुलाने के लिए रुख किया था मस्जिद का मैंने, रुख मस्जिद का किया था। जिसको बुलाने के लिए रुख मस्जिद का किया था मैंने, जब दुआ होने लगी काबिले कबूल तो फिर उसी को मांग बैठे। मंजिलें कदम चूमेंगी, रास्ता खुद बन जाएगा। हौसला कर तू बुलंद तो आसमां भी झुक जाएगा। अरे वाह! दस्तक और आवाज तो कानों के लिए है, दस्तक और आवाज तो कानों के लिए है। जो रूह को सुनाई दे उसे खामोशी कहते हैं। कि घर आता नहीं तू जब तक मुझे चिंता होती है, कि घर आता नहीं तू जब तक मुझे चिंता होती है। राह तकती हूँ तेरी जब अक्सर दुनिया सोती है, और कितनी रातें जाग कर काटी हैं मैंने तेरे लिए। इसकी गवाह बस मेरी खिड़कियां होती है। ये जो इतना सुंदर रिश्ता खराब करके गए हो, तुम्हें नहीं लगता कि इसका अंत भी थोड़ा सुंदर किया जा सकता था? मतलब कैसे कोई इंसान 1 मिनट में सारी यादें भूल गया, सारे वादे भूल गया, साथ बिताई खुशियां भूल गया, साथ बांटे आंसू भूल गया। तुम तो मुझे अपनी पूरी दुनिया कहते थे, तो तुम्हें नहीं लगा कि जाते जाते मुझे अपनी दुनिया को ठीक से अलविदा तो कह देना चाहिए? बस छोड़ गए, और एक ऐसे मोड़ पर छोड़ कर गए हो जहाँ चारों ओर अंधेरा है। लेकिन ये अंधेरा मुझे नहीं सता रहा, इस अंधेरे में गूंज रही तुम्हारी आवाज मुझे सता रही है, और वो हमेशा सताती रहेगी। Your memories will haunt me forever and I will let this happen। क्योंकि जिस इंसान से मैंने सबसे ज्यादा प्यार करा, उसने तो मेरे बारे में रत्ती भर नहीं सोचा और चल दिया। जिस इंसान के साथ में तुमने जिंदगी का हर फेज देखा है, हर इमोशन फील करा है, रोए हो, टूटे हो, बिखरे हो, हंसे हो, उस इंसान को छोड़कर जा रहे थे यार। कम से कम सीने से लगा कर तो जाते, उसके सवालों के जवाब देकर तो जाते, उसको एक अलविदा कहकर तो जाते। बस चल दिए। कि ये झुमके जो तूने मुझे दिलाए थे कभी, आज पहने हैं जो सबसे मैंने छुपाए थे कभी। कि ये झुमके जो तूने मुझे दिलाए थे कभी, आज पहने हैं जो मैंने सबसे छुपाए थे कभी। और ये तो उस लड़की की किस्मत थी जो वो तेरी हो गई, और ये तो उस लड़की की किस्मत थी जो वो तेरी हो गई, वरना तेरी गली के चक्कर हमने भी लगाए थे कभी।
पलट कर नहीं देखा तेरी ओर, देख लेते तो दिल टूट कर चूर हो जाता। नजरें अगर मिल जाती तुझसे तो लिपटने को मजबूर हो जाता। मुड़ा नहीं ये सोच कर के तेरा हाथ किसी और के हाथ में देख कर मैं सह नहीं पाऊंगा। दुआएं मांगूंगा तुम्हारे साथ की, क्योंकि तेरे लिए कुछ गलत मैं कह नहीं पाऊंगा। तुझे छोड़कर जाऊं भी तो कैसे, मुझ में इतना दम कहाँ है, और तेरा किरदार साफ सही, मेरी गलतियां भी कम कहाँ है। एक ऐसे अनकहे सवाल पर तूने मुझे छोड़ दिया, जिसने कई बार पकड़ कर झंझोड़ दिया। कि तेरा मुझसे दूर रह ना पाना, मुझे तकलीफ में तेरा देख ना पाना, मेरी जिंदगी में आना पर रह ना पाना, और शायद तेरा मुझसे मोहब्बत करना और कह ना पाना। जिंदगी में एक इंसान कम से कम ऐसा जरूर होना चाहिए जिसे दिल की बात बताने के लिए लफ्ज़ों की जरूरत ना पड़े। आपकी जिंदगी में है कोई ऐसा? अगर तुम्हें कभी मेरी याद आए ना, तो ये याद रखना कि तुमसे वो मोहब्बत की है मैंने जो शायद अब मुझसे दोबारा कभी न होगी। जिंदगी होगी पर जिंदगी में तुम्हारे न होने की नमी तो होगी। मुस्कुराहटें भी होठों पर बैठा करेंगी, यादें भी तेरी सीने से आकर लेटा करेंगी, पर दिल का हर अक्स तेरे प्यार में कुर्बान किया है। हर जख्म तेरा खुद के और हर खुशी को तेरे नाम किया है। तूने कद्र कर हजार चेहरों में एक तुम अच्छे लगे हमें, वरना ना चाहत की कमी थी ना चाहने वालों की। नवाज भाई ने कहा किसी से इश्क है तो शादी मत करो। हाँ, और इस पे मैंने एक शेर भी लिख दिया था कि इश्क जिंदा रखना है तो उसे अधूरा रहने दो। अरे वाह। इश्क जिंदा रखना है तो उसे अधूरा रहने दो, क्योंकि मुकम्मल हुए रिश्ते अक्सर गिले शिकवे शिकायतों में उलझकर ठंडी राख बनकर रह जाते हैं। मैं मंदिर में बैठा था, वो मस्जिद में बैठी थी। मैं पंडित जी का बेटा था, वो काजी साहब की बेटी थी। मैं बुलेट पर चलकर आता था, वो बुरखे में गुजरती थी। मैं कायल था उसकी आंखों का, वो मेरी नजर पर मरती थी। मैं खड़ा रहता था चौराहे पर, वो भी छत पर चढ़ती थी। मैं पूजा कर आता था मजारों की, वो मंदिर में नमाज पढ़ती थी। वो होली पर मुझे रंग लगाती, मैं ईद पर जश्न मनाता था। वो वैष्णो देवी जाती थी, मैं हाजी अली हो आता था। वो मुझको कुरान सुनाती, मैं उसको वेद समझाता था। वो हनुमान चालीसा पढ़ती थी, मैं सबको अजान सुनाता था। उसे मांगता था मैं मेरे रब से, वो अल्लाह से मेरी दुआ करती थी। ये सब उन दिनों की बात है जब वो मेरी हुआ करती थी। फिर इस मजहबी इश्क का ऐसा अंजाम हुआ, वो मुसलमानों में हो गई और मैं हिंदुओं में बदनाम हुआ। मैं मंदिर में रोता था, वो मस्जिद में रोती थी। मैं पंडित जी का बेटा था, वो काजी साहब की बेटी थी। रोते रोते हम लोगों की तब शाम ढला करती थी। अपने अब्बू से छुपकर वो मस्जिद के पीछे मिला करती थी। मैं पिघल जाता था बर्फ सा, वो जब भी छुआ करती थी। ये सब उन दिनों की बात है जब वो मेरी हुआ करती थी। कुछ मजहबी कीड़े आकर हमारी दुनिया उजाड़ गए। जो खुदा से न हारे थे वो खुदा के बंदों से हार गए। जीतने की कोई गुंजाइश न थी, मैं इसका हाराबाजी था। जो उसका निकाह कराने आया था वो उसी का बाप काजी था। जो गूंज रही थी मेरे कानों में वो उसके शादी की शहनाई थी। मैं कलिया बिछा रहा था राहों में, आज मेरे जान की विदाई थी। मैं वही मंदिर में बैठा था, पर आज वो डोली में बैठी थी। मैं पंडित जी का बेटा था, वो काजी साहब। कि वो किसी और की होके भी मुझे याद करती है। वो किसी और की होके भी मुझे याद करती है। वो अपनी खास सहेली से अब भी मेरी बात करती है। जिसके साथ रहती है ना वो, जिसके साथ रहती है वो उसके साथ खुश नहीं। मैंने सुना है नैनों से हर रोज बरसात करती है। काश वो अपने दिल की सुनती, लोगों की बात नहीं। काश वो अपने दिल की सुनती, लोगों की बात नहीं, क्योंकि लोगों की नसीहत अक्सर घर बर्बाद करती है। वो किसी और की होके भी मुझे याद करती है। वो अपनी खास सहेली से अब भी मेरी बात करती है। जो तू मेरा हमदर्द है, जो तुम
हमेशा मेरी वो फेवरेट स्टोरी बुक रहोगे जिसे मैं अपने करीब रखूंगी और शायद बार बार पढ़ूंगी, इस उम्मीद में कि उस धूल के जमने के बावजूद हमारे जज्बात एक दूसरे के लिए तब भी वही हों। सब मिला दिल नशी, एक तू ही नहीं। मेरे घर के हर कोने में रखी हैं तुम्हारी याद की कुछ चीजें। कोई आता है तो पूछता है ये सामान किसका है। मैं भी हंसते हुए कहता हूं ये यादें मेरी हैं। वो मुझसे पूछता है ये यादों पर धूल कैसी है। मैं कहता हूं ये धूल नहीं वक्त है, जमे रहने दो। मैं पोंछ दूं अगर तो यादें ताजा हो जाती हैं। 12th क्लास एक ऐसी क्लास थी जो शायद हम कभी नहीं भूल पाएंगे। एक तो ये स्कूल लाइफ का सबसे आखिरी पार्ट था और ऊपर से सबसे हसीन। बोर्ड्स का इतना सारा प्रेशर और फिर भी ढेर सारा एंजॉयमेंट। डर डर के स्कूल जाना और पढ़कर भी भूल जाना। जब बिना पढ़े क्लास टेस्ट देते थे ना, उफ, वो डर हमेशा हमारे दिल में रहेगा। और याद है वो मॉर्निंग असेंबली मिस करना, एक्स्ट्रा क्लासेस ना लगाने के बहाने तैयार करना, वो इरिटेशन जब लंच टाइम में भी पढ़ना पड़ता था। यार बोर्ड एग्जाम्स के लिए क्या कुछ करना पड़ता था। अच्छा, जब हम एक दूसरे के साथ लंच शेयर करते थे, दोस्तों की पेन की रिफिल चेंज कर लेते थे, रिसेस से पहले ही सबके टिफिन खाली हो जाते थे और पानी पीने के बहाने हम पूरा स्कूल घुमाते थे। और याद है वो दोस्तों की व्हाइट शर्ट पर पेन से ड्राइंग करना, जब टीचर्स क्लास में होते थे तो इशारों में बात करना। वो दोस्त जो वाटर बॉटल लाते थे उनसे ज्यादा पानी तो हम ही पी जाते थे। एक तन से तन का मिलन हो न पाया तो क्या, मन से मन का मिलन कोई कम तो नहीं। मन से मन का मिलन कोई कम तो नहीं। खुशबू आती रहे दूर ही से सही, सामने हो चमन कोई कम तो नहीं। सामने हो चमन कोई कम तो नहीं। चांद मिलता नहीं सबको संसार में, चांद मिलता नहीं सबको संसार में। है दिया ही बहुत रोशनी के लिए, छोड़ दे सारी दुनिया किसी के लिए। ये मुनासिब नहीं आदमी के लिए, प्यार से भी जरूरी कई काम है। प्यार सब कुछ नहीं जिंदगी के लिए, छोड़ दे सारी दुनिया किसी के लिए। बरसों बीत गए उस घर से विदा हुए, बरसों बीत गए नई दुनिया बसाए हुए। फिर भी याद आते हैं वो पल जो हमने थे वहाँ बिताए हुए। रम गई हूँ इस नई जिंदगी में, घर परिवार और बच्चों की खुशी में। फिर भी जब भी आता है नाम माँ के घर का, खो जाती हूँ उस घर की कहानी में। कुछ पुरानी बातें, कुछ पुरानी यादें, जिंदा है आज भी वो कही। कुछ रिश्ते नाते फुर्सत में ही सही, कुछ पल के लिए ही सही। चाहती हूँ जीना फिर से वही जिंदगी, ये मेरी तमन्ना ही सही। कितना भी बसा लो अपना घर, पर याद आता है माँ का घर, माँ का घर, माँ का घर। पहले दिल को बनाया, प्यार उसमें बसाया, फिर मुकद्दर में लिख दी जुदाई। कैसे शिकवा करे, क्या शिकायत करे, तेरी कैसे करे हम बुराई। सिर्फ एक अलविदा कह देने से रिश्ता खत्म नहीं हो जाता। उस अलविदा के बाद उस इंसान की यादें आपका पीछा करती हैं,
आपकी खोई हुई मुस्कुराहट आपको ढूंढा करती है। आपका दिन किसी के ख्यालों में गुजरता है। गुस्सा, चिड़चिड़, आंसू, ये सब आपके दोस्त बन जाते हैं। इनसे भाग कर इससे पीछा नहीं छुड़ाया जा सकता। इसके साथ बैठो, याद आए तो याद करो, रोना आए तो रोया करो, महसूस करो हर उस दर्द को जो दिल में हो रहा है, क्योंकि आप भी इंसान हो, आपने भी अपने इमोशंस इन्वेस्ट करे थे। आप अपने आप से इतनी अपेक्षा नहीं कर सकते कि उसके जाते ही आप उससे निकल जाओ। अगर आपके इंटेंशंस प्योर थे ना तो वक्त लगेगा। आहिस्ता निकलोगे तो सच में निकलोगे। उसको, खुद को या दूसरों को दिखाने के लिए निकलोगे तो उलझे रह जाओगे। एक्सेप्ट इट द वे इट इज। अंदर से सवाल आएगा, व्हाई मी, मैं ही क्यों? तो खुद को एक जवाब देना कि हर दर्द जिंदगी में कुछ सिखाने के लिए आता है। अक्सर वो सीख किसी इंसान के रूप में होती है और वो इंसान आपका खास इंसान होता है। जब तक दिल गवाही नहीं दे रहा है तब तक तो आप उस इंसान को खास रखो, पर खुद पर एक रहम करो और खुद को आजाद करो। आप इस दर्द को डिजर्व नहीं करते हो। जिंदगी में और कई किस्से हैं, कई पहलू हैं जो आपकी आंखों के सामने आना अभी बाकी है। जिंदगी खत्म नहीं हुई है मेरे भाई। होप रखो। ऑल द बेस्ट। उसे मोहब्बत चाहिए थी और मुझे दोस्ती, और इस लड़ाई में ना उसे मोहब्बत मिल सकी और ना मुझे दोस्ती। मगर आज भी ये ख्याल आता है कि काश मैंने उसे ना खोया होता, काश उस रोज़ वो मेरे सामने ना रोया होता। या तो मैं उसे ज़्यादा चाह पाती या वो मुझे कम चाहता। रिश्ता कुछ भी होता, जिंदा तो वो रह पाता। अब हम अजनबी बन चुके, अजनबी जो कभी दोस्त हुआ करते थे, जब दिल की बातें, हंसी मजाक हर रोज़ हुआ करते थे। अब ये दूरी ही सच्चाई है। ना मैं उसे मोहब्बत दे सकती हूँ और ना वो मुझे दोस्ती, इसलिए शायद अब अजनबी रहने में ही भलाई है। इस साल ने बहुत कुछ सिखाया, पर सबसे बड़ी सीख यही थी कि तुम्हारे दुख, तुम्हारे दर्द और तुम्हारी संघर्ष तुम्हारे ही रहेंगे। चाहे किसी को सुनाओ या ना सुनाओ, हर वादा एक वक्त पर टूट जाएगा, हर रिश्ता तुमसे छूट जाएगा। तुम खजाना इकट्ठा करोगे खुद के लिए और तुम्हारी आंखों के सामने बीच बाजार में लुट जाएगा। सारे रिश्ते वफा से बेवफा हो जाएंगे, तुम्हारे अपने ही एक वक्त पर तुमसे खफा हो जाएंगे। तुम अपनी जिंदगी के आखिर में जब अपनी कहानी का हीरो ढूंढोगे ना, तो तुम्हें अपने नाम के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। तुमको गिराने वाले भी तुम खुद, तुमको उठाने वाले भी तुम खुद। अपनी जिंदगी की जो डोर है उसे अपने हाथ में वापस लो, वरना ऐसे ही हर साल बीतता जाएगा और तू खुद के हाथ से छूटता जाएगा। जब तक हम अपनी जिंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में नहीं लेंगे ना, तब तक हर कोई हमें कठपुतली की तरह नचाता रहेगा। धड़कनों की जान हो तुम, दिल में है तुम्हारी चाहते, सोच भी नहीं सकते हो तुम, उतना प्यार तुमसे है हमें। जन्नतों वाला सुकून आशिकी में देंगे हम तुम्हें, उतना प्यार तुमसे है हमें। धड़कनों की जान हो तुम, दिल में है तुम्हारी चाहते। सुनो ना, इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि हमारी बातें रोज होती हैं या नहीं होती हैं। फर्क इस बात से भी नहीं पड़ता कि हमारी बातें होती हैं या वो भी नहीं होती हैं। लेकिन तुम्हारी मेरे दिल में जो जगह है वो कभी बदल नहीं सकती। उसे किसी बात से फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारी बात करने या ना करने से भी नहीं। कह ना सकेंगे हम कभी, चाहते हैं आज भी, सह ना सके ये फासले, रोते हैं आज भी। यादों में जो आए हो तो यादें जी लेने दो, शायद
जन्म मुलाकात हो न हो। वो मिलेगा जरूर जिसका इतने समय से इंतजार कर रहे हो, जिसे हर शख्स में ढूंढ रहे हो। सबको देखकर लग रहा होगा कि सबके पास अपना कोई ना कोई है, पर तुम्हारे पास कोई नहीं है। अगर जिंदगी अलग हो सकती है तो टाइमिंग क्यों नहीं? तो बजाय ये सोचने के कि वो कब आएगा या वो नहीं आएगा, क्या हम ये सोच सकते हैं कि जब वो आएगा तो हमें किस स्थिति में पाएगा? क्या वो हमें हमारे बेस्ट वर्जन में देख पाएगा? लोग आजकल सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि वो सहारा ढूंढते हैं, साथ ही नहीं। कंपैटिबिलिटी वो नहीं होती जिसमें एक सबसे ज्यादा वीक और एक सबसे ज्यादा स्ट्रांग हो। कंपैटिबिलिटी वो होती है जिसमें दोनों थोड़े थोड़े वीक और दोनों थोड़े थोड़े स्ट्रांग हो, ताकि जब जिसको जहां जरूरत लग जाए अगला उसे आके वहां संभाल ले। आई डोंट वांट कि मेरी जिंदगी का जो वो सबसे स्पेशल इंसान मेरी जिंदगी में आए तो हमारी रिलेशनशिप के इनिशियल स्टेज में मुझे फिक्स करने में लग जाए। बिकॉज मुझे खुद को खुश रखना या मेरा खुश रहना ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसकी नहीं। आई डोंट वांट कि जिसका मैंने उम्र भर इंतजार करा है जब वो आए तो मैं उसे बर्डन कर दूं कि देख तुझे ये फिक्स करना है। कुछ भी फिक्स करना उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मुझे हील होके उसके पास जाना पड़ेगा, मुझे उन सारे बैगेज को पीछे छोड़ना पड़ेगा। बिकॉज इतिहास सबका होता है, पर अनहील्ड इतिहास हमेशा आपकी प्रेजेंट रिलेशनशिप को इम्पैक्ट करता है। तो आई डोंट वांट कि मेरा वो इंसान बर्डन फील करे। बिकॉज मेरा खुश रहना, मुझे खुद को हील करना या मेरा खुद पर काम करना ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर वो आने में समय लगा रहा है तो मे बी वी आर नॉट रेडी फॉर इट, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हारे दिल में कितना प्यार है और तुम कितना किसी इंसान को दे सकते हो। तो अगर तुम्हें ईश्वर ने इतना प्यार दिया है तो उसका हकदार भी तो दिया होगा। आसपास देखकर लग रहा होगा कि सबके बाग में फूल है और हम ही शायद कीचड़ में हैं, पर यकीन मानो इस कीचड़ में कमल खिलेगा जरूर। धैर्य रखो, वो मिलेगा जरूर। एक दिन आप यूं हमको मिल जाएंगे। सब खत्म होने वाला है, कोई तुम्हें ले जाने आने वाला है। किसी के नाम से जुड़ने वाली हो तुम, कोई भर के मांग में सिंदूर तुम्हारे मुझे दिल से मिटाने वाला है। कहने को कहते हैं दोस्त रहेंगे हम, नए यार के बाद तुम्हें कहाँ मेरा ख्याल आने वाला है। जिसको आबाद देखने की दुआ करती थी तुम कभी, देखना वो शख्स आज तुम्हारी ही वजह से बर्बाद होने वाला है। इश्क जिंदा रखना है तो उसे अधूरा रहने दो। अरे वाह। इश्क जिंदा रखना है तो उसे अधूरा रहने दो, क्योंकि मुकम्मल हुए रिश्ते अक्सर गिले शिकवे शिकायतों में उलझकर ठंडी राख बनकर रह जाता। अरे क्या इश्क किया था हमने भी, हम भी रातों को जागे थे। इश्क किया था हमने भी, हम भी रातों को जागे थे। कभी था कोई जिसके पीछे हम नंगे पांव भागे। हाय हाय। कि कैसे बताऊं कि कौन हो तुम, कैसे समझाऊं कि क्या हो तुम। बस इतना समझ लो कि मेरी गीता भी तुम हो, तुम ही कुरान हो। यकीन करो तुम ही मेरे अल्लाह, तुम ही मेरे राम। सच कहता हूं कि ना होकर भी हर रोज तुम मुझे याद आओगे। किसी से कह तो ना पाऊंगा, पर अक्सर रातों में मेरी आंखों से नींद में छलक जाओगे। कि ना होने पर भी याद रखेगी दुनिया ये मेरी कहानी, जिसमें होके किसी गैर के तुम दिल में हमेशा मेरे जिंदा रह जाओगे। जिसमें तुम्हारा भले किसी और का हो जाएगा, पर यकीनन बदनाम तो मेरी जान तुम मेरे प्यार में ही कहलाओगे। हक दिखाकर हर बात मना लेने की जिद में वास्ता दुनिया का देकर मुझसे जिस्म तो जुदा कर लोगे तुम, पर जरा ये बताओ तुम्हारी रूह पर जो हमने खुशबू बिखेरी है, उस खुशबू को कैसे मिटा पाओगे? तुमने कहा था हर शाम हाल पूछेंगे तुम्हारा, अब तुम बदल गए हो या फिर तुम्हारे शहर में शाम। अधूरी मोहब्बत इतनी हसीन चीज है ना कि कई सालों बाद भी अगर उसका ख्याल आ जाए तो एक कंपन सा उठने लगता है। काश वो मिल जाता, या वो क्यों नहीं मिला, ये सवाल सा उठने लगता है। वो मुकम्मल हुआ नहीं था, अगर हो जाता तो क्या होता। वो मेरा हो गया है, ये तो मेरा सपना था, अगर वो सच में मेरा हो जाता तो क्या होता। अगर तुमने कभी भी किसी से निस्वार्थ मोहब्बत करी है ना, तो अपनी पीठ थपथपाओ और खुद से कहो कि तेरा बहुत बड़ा जिगरा है।
क्योंकि उस ऊपर वाले को सब कुछ दिखता है। वो नहीं मिला पर उसके साथ कुछ ऐसे लम्हे तो मिले ना जिसे तुम जिंदगी भर अपने दिल में कैद करके रख सकते हो। जो तुमने महसूस करा उसमें दर्द होगा, जलन होगी, कसक होगी कि काश वो मुझे मिल जाता। पर जो तुमने महसूस करा वो लाखों लोगों में से चंद लोग कर पाते हैं, क्योंकि लोग पाने की भीड़ में भागते हैं और तुम चाहने की भीड़ में भागे थे। ये मोह होता है और ये प्रेम होता है। तुमने जो किया था वो प्रेम किया था। अब वो नहीं मिला, इसका रिग्रेट जिंदगी भर लेकर चलना कोई समझदारी वाला फैसला तो नहीं होगा। अगर प्रेम किया है तो आजाद करो, क्योंकि जिंदगी में ऊपर वाला तुम्हारे दामन में एक ऐसा शख्स भेजेगा जिसको निहारते निहारते जिंदगी बीत जाएगी, पर ऊपर वाले का धन्यवाद नहीं कर पाओगे, क्योंकि तुम में इतना दम है कि तुम किसी से बेवजह भी प्यार कर सकते हो। तो अगर इतना प्यार करने का दिल दिया है तो उसका हकदार भी तो दिया होगा ना। एक बात ना हमेशा याद रखना कि अगर नसीब का होगा ना तो हटा नहीं पाओगे, और अगर नसीब का नहीं होगा तो निवाला होठों तक आएगा पर खा नहीं पाओगे। दिल में गिले शिकवे मत रखो, शिकायत मत रखो, उसके लिए नफरत मत रखो, क्योंकि उसका तुम्हारी जिंदगी में इतना ही रोल था कि वो आया, तुम्हें इतना अच्छा महसूस कराया और चला गया। सुनो ना, तुम महज बहाना ढूंढ लेना हमसे मुलाकात करने का, हम दुनिया के सामने इसे इत्तेफाक साबित कर देंगे। कभी किसी ने थोड़ा सा वक्त दिया था हमें, हमने उसे इश्क समझकर आज भी संभाल कर रखा है। काश हम भी किसी के दिल की जिद होते, काश कोई हमें भी पाने के लिए हद पार कर जाता। कि काश एक ख्वाहिश पूरी हो इबादत के बगैर, काश एक ख्वाहिश पूरी हो इबादत के बगैर, वो आकर हमारे गले लगे, हमारी इजाजत। सुनो ना, आ जाती है कैसी तुम्हें नींद हमसे बिना कुछ कहे, हमें तो ख्वाबों में भी तुमसे कितना कुछ कहना रहता है। कभी आओ बैठो हमारे करीब तो तुम्हें बताएं कि दिल का हाल क्या है। अब यूं दूर दूर रहकर तुम हमसे पूछोगे तो फिर तो हम खैरियत ही कहेंगे। सुनो ना, न जाने लोग कैसे छूते हैं कि वो बीमार पड़ जाते हैं। हमें तो जब पहली बार तुमने छुआ था तब हमें इश्क हुआ था। जब मेरे पति बोले तुम मेरी बात क्यों नहीं मानती हो, तब मैंने तुझसे मोहब्बत की है, गुलामी नहीं केवल माँ। कि शब्दों से मार देता है वो मुझे, उसे खंजर की जरूरत नहीं है। कि शब्दों से मार देता है वो मुझे, उसे खंजर की जरूरत नहीं है। और उसके पास हैं बहुत से उपजाऊ खेत, और उसके पास हैं अनगिनत उपजाऊ खेत, उसे मुझ जैसे बंजर की जरूरत नहीं है। तेरे सीने
सनम, दोनों निभाए अपना धर्म। यो फूलों सी महकती लड़की पल पल जो चहकती थी अब शान सी रहने लगी है। वो फूलों सी महकती लड़की पल पल जो चहकती थी अब शान सी रहने लगी है। खुद में खुद को ढूंढती है। सब कहते थे कुछ खास है इसमें, अब वो ही लड़की आम सी रहने लगी। सबकी सुनती है मगर अपनी कुछ नहीं कहती। सबकी सुनती है मगर अपनी कुछ नहीं कहती। और अगर कुछ पूछो तो बस मुस्कुरा देती। और अगर कुछ पूछो तो बस मुस्कुरा देती। रात रात भर बस उस चांद को तकती रहती है। सोचता हूँ उस चांद में आखिर क्या दिखती है। क्या था कोई ख्वाब उसका जो बिखर गया, या था कोई पसंदीदा मर्द उसका जो बदल गया। कोई तो जख्म है उसका जो अब भी हरा है, जिसको वक्त ने भी अब तक भरा नहीं। उसके हुस्न संजोने वाले उसे मिले लाखों हैं। उसके हुस्न संजोने वाले मिले लाखों हैं, मगर ठहर कर उसका हाल पूछे ना कोई। वो जिंदगी की धूप में छांव सी लड़की बहुत याद आती है खुद को। वो सितारों भरे आसमां में चांद सी लड़की दूसरों को रोशन करते करते खुद अंधेरा हो गई। कृष्णा अगर पहुंचे तेरे लफ्ज उस फूल तक, कि कृष्णा अगर पहुंचे तेरे लफ्ज उस फूल तक, तो कहना कि पतझड़ के बाद ही तो फूल क्या कमाल खिलते हैं, क्या कमाल महकते हैं। समझ के ना समझ पाए तुम, समझ के ना समझ पाए तुम, हम समझे भी तो क्या। ना तुमसे खुद को जान पाए, ना तुमको बतला पाए। थे हम वही, है हम वही, होंगे हम वही, कैसे समझ के ना समझ पाए। बदले बदले से हो जनाब क्या बात हो गई। क्या बात है, वाह वाह वाह। बदले बदले से हो जनाब क्या बात हो गई। हमसे नाराज हो या किसी और से मुलाकात हो गई। तुम याद नहीं करते और हम भुला नहीं सकते। तुम हंसा नहीं सकते, हम रुला नहीं सकते। इतनी खूबसूरत मोहब्बत है हमारी कि तुम जान नहीं सकते और हम बता नहीं सकते। अर्ज किया है उसकी गली में मुझको जाना नहीं, हाल कैसा है ये भी बताना नहीं। उसकी गली में मुझको जाना नहीं, हाल कैसा है ये भी बताना नहीं। बड़ी हसरत है जाना उस दिन की, वो कहे मैं हूँ मैं कहूँ जी पहचाना नहीं। कि कौन कहता है मोहब्बत दोबारा नहीं हो सकती। साला जिगर होना चाहिए फिर से बर्बाद होने के लिए। मैं प्रेम में जीती भी और हारी भी। जीती ऐसे कि तुम मिले और हारी ऐसे कि तुम मिले तो सही लेकिन हमेशा के लिए नहीं। मुस्कुराए हम अगर तो मुस्कुराए तो तुम भी थे। निगाहें हमने मिलाई अगर तो हटाए तो तुम भी नहीं। क्या बात है। इल्जाम जिस गुनाह का लगाया हम पर, गुनहगार तो तुम भी थे। कि जनाब दिल किसका टूटा या किसने दिल तोड़ा, ये सवाल दूसरा है। हाल ए दिल पहले पूछा जाता है। लड़ाई में मोहब्बत की गुनाह दोनों का माना जाता है। दोनों का माना जाता है। हमने जिसे चाहा उसने चाहा किसी और को। हमने जिसे चाहा उसने चाहा किसी और को। खुदा करे जिसे वो चाहे वो भी चाहे किसी और को। कितना मुश्किल है जिंदगी का ये सफर, कितना मुश्किल है जिंदगी का ये सफर। खुदा ने मरना हराम किया और लोगों ने जीना। उसके चेहरे पे इस कदर नूर था कि उसकी यादों में रोना मंजूर था। बेवफा भी नहीं कह सकते उनको, प्यार तो हमने किया वो तो बेकसूर था। दिल भी तूने बनाया और नसीब भी ए खुदा। दिल भी तूने बनाया और नसीब भी ए खुदा। फिर वो क्यों दिल में है जो नसीब में नहीं।
कहते हैं मोहब्बत 3 तरह की होती है। एक वो जो आपको मिला और बस कबूल कर लिया, ये नसीब होता है। दूसरी वो जिससे आपने चाहा, वो इंसान आपको मिल गया, ये होती है खुशकिस्मती। और तीसरी मोहब्बत वो होती है कि आपको पता भी होता है कि आप उस इंसान को हासिल नहीं कर पाएंगे, फिर भी उस इंसान से दिलो जान से मोहब्बत करते रहना, इसे कहते हैं इश्क। और इश्क बड़ा ही पल पल तड़पे जिस पल के लिए, वो पल भी आया कुछ पल के लिए। सोचा उस पल को रोक लूं हर पल के लिए, पर वो पल भी ठहरा कुछ पल के लिए। थोड़ी तो मोहब्बत हुई होगी उसे मुझसे, वरना सिर्फ दिल तोड़ने के लिए इतना वक्त कौन बर्बाद करता है। हाँ घूम बहन। तू जब बात करना नहीं चाहता तो मेरी आंखों में इंतजार क्यों? तू जब जवाब देना नहीं चाहता तो मेरे पास इतने सवाल क्यों? हर रोज सोचता हूँ जब तुझे मेरी फिक्र ही नहीं, तो मुझे तुझसे इतना प्यार क्यों? न जाने कैसे लोग आंखों में आंखें डालकर इश्क का इजहार कर लेते हैं। हमारी तो पलकें ही झुक जाती हैं तुम्हारा नाम सुनते।